الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان سيدنا ومولانا وملجانا وحبيبنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر آمنت بالله صدق الله العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک باواز بلند الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا مولائی یا محمد و یا رسول اللہ کر کرم اے کرما والے تو خدا کے واسطے یا الہی سب اٹھا لے درد و اندوہ کے بوجھ حضرت کرما والے پیر و مرشد رہنما کے واسطے محترم بیلیو آج کی یہ پاکیزہ منزہ اور انتہائی متبرک یہ سونی محفل اور پھر مزید کرم بالا کرم کہ آپ اور میں آستانہ عالیہ حضرت کرما والا شریف حاضر ہیں آپ سب کو دل کی عطا گہرائیوں سے میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں ولی کے در پہ بیٹھنا یہ بڑے نصیب کی بات ہوتی ہے اور میرے والد گرامی حافظ عبد الخالق رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرمایا کرتے تھے کہ جب اللہ راضی ہوتا ہے نا کسی بندے پر تو اسے اپنے کسی نیک بندے کے ساتھ ملا دیتا ہے یہ کوئی تصنع نہیں کوئی بناوٹ نہیں اور ایک بات یہ بھی یاد رکھے حدیث رسول کے مطابق ولی کے پاس جانے سے صغیرہ نہیں بلکہ کبیرہ گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں میرا ایمان ہے اور میں اس یقین کامل کے ساتھ یہاں حاضر ہوا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اللہ کریم میرے اور آپ کے سارے گناہ معاف فرما دے گا اور یہ جو اعتکاف کی نشستیں شروع ہیں مختلف موضوعات پہ گفتگو آ رہی ہے آپ سماعت کر رہے ہیں یہ بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ آج کے اس پرفتن دور میں مجھے اور آپ کو دین سیکھنے کا موقع ملا ہے میں یہاں آپ کو سکھانے کچھ نہیں آیا میں تو یہاں سبق سنانے آیا ہوں میرا پیر خانہ ہے میرا یہ گھر ہے میرا یہ سب کچھ ہے اللہ کریم آستانہ عالیہ کو تا عبد الآباد ہمیشہ سلامت رکھے قائم و دائم رکھے اور ہماری وابستگیاں صبح قیامت تک کیا قیامت کے دن بھی سلامت رکھے کسی نے آ کے کہا نا بابا جی سرکار سے بیلی آیا حضور اعلی حضرت حضور گنج کرم کے پاس بیٹھا تو آپ کو دیکھ کے اس نے کوئی کشف کیا یا جو بھی کیا اس کے دل میں خیال آیا کہ خیال یہ آیا کہ بابا تو بہت بڑا ہے لیکن کسی کو دیتا کچھ نہیں
आपने फरमाया, आपने उसको देखा, आपने फरमाया बेलिया तू तो मेरी गल करना है, अरे वादू जी फिरते ने इन्हों की शान दस देव तो गश नाल मर जा। बाबा सरदारा आ रहा था, हाथ में दातरी थी उसके। आपने फरमाया बाबा सरदारिया जी हजूर अगर रब मिलदा ही। बाबा सरदारिया रब तेनू मिलदा ही? वो कह लगे हजूर रब मिलता तो जरूर है पर गल्ला नहीं करता, मेरे ना गल्ला नहीं करता। आपने मैं चलो अल्लाह करी मेहरबानी करनगे हुण तेरे ना गल्ला भी कीता करनगे। जहां चारा काटने वालों की ये शान हो, जहां खिदमतगारों की ये शान हो, तो सरदार का आलम क्या होगा। जहां चारा काटने वाले खिदमत गुजारों की शान का आलम ये है, तो खुद सरदार का आलम क्या होगा। मेरे जिम्मे हुजूर पीर अमीन शाह साहब, अमीन साहब किबला रहमतुल्लाह ताला अलैह, हुजूर मेरे दादाजी किबला रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनका ये फैज सारा हमें हुजूर बाबा जी सरकार के सदके से मिला। और किबला मुफ्ती साहबान और दिगर जितने भी साथी थे, मुझे हुक्म किया कि आपने बोलना है तबलीग, उसकी शरी हैसियत। चंद मिनट हैं, आप जरा तवज्जो फरमाओगे तो मैं इंशाल्लाह आपसे कुछ बातें कर लूँगा। हुजूर मेहरबानी फरमाएंगे, अल्लाह मुझे और आपको हुजूर के सदके में अमल की तौफीक अता फरमाए। आप फरमाते हैं बेलियो आला हज़रत सरकार, बेलियो दिलां दी गल्लां बुझ लैना, पानी ते तैर लैना, हवा च उड़ लैना, यह वलैत की निशानी नहीं। वली वो होंदा है जिहड़ा टुटिया रिश्ता रब नाल जोड़ देवे। वली कौन होंदा है? जिहड़ा टुटिया रिश्ता रब नाल जोड़ देवे। तुसी ते मैं आपका रिश्ता जुड़ाण वास्ते बैठे हैं और हजूर ने साडा रिश्ता जोड़ दिता, साडा रिश्ता जोड़ दिता। अल्लाह करी फरमांदा कुन तुम खैरा उम्मत इन उखरिजत लिन्नास, तुसी बेहतरीन उम्मत हो। की हो? बेहतरीन उम्मत हो। बेहतरी है किस गल दी? फरमाया तुसी नेकी दा हुक्म देंदे हो ते बुराई तो रोकदे हो। हुजूर बाबा जी सरकार ने मेरे और आपके जिम्मे सिर्फ एक दिन लगाया। कितने दिन लगाए हैं? एक दिन। दुनिया का कौन सा ऐसा कारोबार है जो सिर्फ महीने में एक दिन करें और चलता रहे? कोई है कारोबार? आप दुकान एक दिन खोलें और उस एक दिन की कमाई से आपका पूरा महीना गुजारा हो सकता है? बोलिए ना, नहीं ना हो सकता। आपकी ये शफकत है, ये एक दिन आपका कहना क्या मतलब ये है कि चलो बेली पुख्ता हो जाए, लगे रहें। और ये भी इसको छोटा भी ना समझें, बीज छोटा होता है मगर जब बो दिया जाए तो बहुत बड़ा दरख्त बन जाता है। आप मुसलसल नियत करके बैठे कि हमने हर माह एक दिन देते रहना है, एक दिन देते रहना, इंशाल्लाह एक ना एक दिन ये बीज पूरा तन आवर दरख्त बन जाएगा इंशाल्लाह। और याद रखना हुजूर नबी अलैहि सलातो सलाम में अभी शरीयत सीधे हम देखते हैं, हम ये देखते हैं कि हुजूर का अमल कैसा था, नमाज के मुतालिक, रोजे के मुतालिक, जक़ात के मुतालिक, दीन की तबलीग के मुतालिक। जो काम हुजूर ने जितना ज्यादा किया उम्मत को उतना ज्यादा करना पड़ेगा। हुजूर नबी अलैहि सलातो सलाम की जिंदगी का कोई लम्हा ऐसा नहीं जहां हुजूर ने तबलीग ना की हो। पता चला उम्मत को भी हर लम्हा हर लहजा हर वक्त तबलीग करना पड़ेगी अगर वो खैर उम्मत में शामिल होना चाहता है। और कमाल की बात ये नहीं है, कुरान ने अंबिया के लिए तीन लफ्ज इस्तेमाल किए, अनख्तर तो का इजतबा हो इस्तेता, तीनों लफ्ज पसंद के माना में आते हैं, तीनों लफ्ज खैर के माना में आते हैं। और यही तीनों लफ्ज हुजूर के कदमैन शरीफैन का सदका मेरे रब ने उम्मत मोहम्मदिया के लिए इस्तेमाल किए हैं। जो तीन लफ्ज नबियों के लिए इस्तेमाल किए हैं, जो तीन वर्ड नबियों के लिए इस्तेमाल किए हैं, अल्लाह करीम ने वही तीन लफ्ज हम गुनाहगारों के लिए इस्तेमाल किए हैं। इसलिए इस्तेमाल किए कि दीगर अंबिया ने तबलीगें की हैं, मेरे नबी की उम्मत तबलीग करेगी सुभान अल्लाह। और कोई मौका ऐसा नहीं जहां पर हुजूर के गुलामों ने तबलीग ना की हो।
जनाब अली करम अल्लाह वजल करीम, आप बड़ी मशहूर बात है, आप काफर से लड़े, उसको गिराया, तलवार खींची, उस काफर ने आपके मुंह पे थूक दिया। जब उसने थूका ना, आपने उसको छोड़ दिया। जब छोड़ा तो काफर बड़ा हैरान हुआ, उसने कहा कि ये क्या बात हुई, आप तलवार क्यों नहीं चलाई? आपने फरमाया जब मैंने तुझे गिराया मेरे पेशे नजर अल्लाह की रजा थी, मैं तेरे सीने पे बैठा मेरे पीछे नजर अल्लाह की रजा थी, मैं तुम्हें तलवार मारने ही वाला था मेरे पेशे नजर अल्लाह की रजा थी, जब तूने मेरे चेहरे पे थूका तो मैं डर गया कहीं मेरे दिल की, कहीं मेरे नफस ना शामिल हो जाए, और जो मैं अल्लाह के लिए काम कर रहा हूं कहीं मेरे नफस के लिए ना हो जाए, लिहाजा मैंने तुम्हें छोड़ दिया। अंदाजे तबलीग देखें आप। उसने कहा अच्छा, इतने प्यारे मजहब के तुम मालिक हो कि तुम जो भी काम करते हो अल्लाह के लिए करते हो। फरमाया अली की तलवार उठती है तो अल्लाह के लिए, अगर न्याम में जाती है तो अल्लाह के लिए। उसने कहा फिर अली जल्दी कर, मुझे ऐसे इस्लाम का कलमा पढ़ा के मुसलमान कर दे। अंदाजे तबलीग देखे, मैदान जहाद है, इतनी तंगी का आलम है, लेकिन आपने तबलीग को इस अंदाज से पेश किया कि वो काफिर मुसलमान हो गए। अब यहां जरा ठहरिए, हम में से कितने हैं, हजरत अली फरमाते हैं मेरी तलवार उठती है मैं लड़ाई करता हूं तो अल्लाह के लिए, हम सारे हाजिर हैं, हमारी कितनी लड़ाइयां अल्लाह के लिए हैं, बोलिए ना। हमारी अपनों के साथ, अपनी तंजीमी भाइयों के साथ, अपनी रिश्तेदारों के साथ कितनी लड़ाइयां अल्लाह के लिए हैं। हम कभी अपनी औलाद से नाराज हुए कि तूने नमाज नहीं पढ़ी लिहाजा मैं तुमसे नहीं बोलता, कभी नाराज हुए? दुकान ना खोले तो हम नाराज हैं, हमारी बात ना माने तो हम नाराज हैं, मगर कुरान की तलावत ना करे हम नाराज नहीं, नमाज ना पढ़े तो हम नाराज नहीं, मुर्शिद करीम के सबक पर अमल ना करे तो हम नाराज नहीं, अखलाकियात ना अपनाए हम नाराज नहीं। अली से हमें मोहब्बत का दावा है। हजरत अली पैगाम दे गए कि मेरा जो भी काम है अल्लाह की रजा के लिए है। आज हम, मैं और आप आस्ताना आलिया बैठे हैं, आज दिल में तहिया करें, हमारी जो आपस की नाराजगी है हम भी अल्लाह के लिए माफ करते हैं, करते हैं माफ, बोलिए ना। बेलियो ऐसे बैठे हैं, फैसले बड़े फायदे दे होंगे। अगर तंजीमी भाई के साथ किसी किसी का मामला है तो आज अल्लाह के लिए माफ कर दे, अल्लाह के लिए उसे माफ कर दे। आए अगर अभी दिल नहीं कर रहा तो मैं आपको हदीस पाक सुनाता हूं, माफ करने का कितना फायदा है। रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो किसी को माफ कर देता है मेरा रब फरमाता है क्यामत के दिन मैं उसे माफ कर दूंगा। माफ करते हैं आप, बोलिए ना, माफ करते हैं ना। बस एक जान होके काम करना, क्या काम करना है, हुजूर के पैगाम को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाना है हमने इंशाल्लाह, और हुजूर मदद फरमाएंगे हमारी। वली हर वक्त निगाह रखता है, मैं आपको बताऊं, वली हर वक्त निगाह रखता है मेरा बेली की पे करता है, मेरा बेली क्या कर रहा है। ये बातें सुनाऊं तो आप हैरान हो जाओगे खुदा की कसम। चले अभी लगता है कुछ दोस्त बोले नहीं, कुछ बेली अभी सोच रहे हैं कि मैं माफ करूं कि ना करूं। दूसरी हदीस पाक सुनिए, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो बंदा किसी को माफ कर दे क़यामत के दिन वो सबसे पहले जन्नत में जाएगा। कौन जाना चाहता है, आप में से कौन जाना चाहता है? आज बरादरी को माफ कर दे। देखो ये तरबीजती नशिस्त है ना, हम सीखने आए हैं ना। आज बरादरी को कौन माफ करता है? अपने पीर भाई के साथ कोई कलेश है तो कौन माफ करता है? आज दिल में तहिया करके बैठिए कि आज के बाद मेरा किसी के साथ कोई लड़ाई झगड़ा नहीं। करते हैं आप, चले मैं आपको एक और हदीस पाक सुनाता चला जाता हूं। जंगे तबूक है, जिसे जैश उसरा भी बोलते हैं। मेरी आवाज आ रही है आप दोस्तों तक? जैश उसरा यानी तंगी का जंग, बेहद तंगी थी, बेहद उसरत का आलम था, बेहद गुरबत का आलम था सहाबा किराम पर। सहाबा किराम ने अपनी अपनी इस्तेदाद के मुताबिक हुजूर के कहने पर चीजें पेश की। जब चीजें पेश की, एक सहाबी बड़ा गरीब, बड़ा गरीब, बड़ा गरीब,
देने को कुछ नहीं। रात बिस्तर पे लेटा, रोने लगा, रोया रोया, बड़ा ही रोया। नमाज फजर के बाद रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा और सलाम फेरने के बाद फरमाया, सबसे बड़ा सखी खड़ा हो जाए। सबसे बड़ा सखी, लोगों ने ख्याल किया उस्माने गनी है, इसने 800 ऊंट दिया है, घोड़े दिए हैं, दीगर चीजें दी हैं, सो जी के अकबर सखी है जिसने सारा घर का सामान दिया है। सहाबा चुप। हुजूर ने फिर फरमाया, सबसे बड़ा सखी खड़ा हो जाए। चुप। आपने फिर उसको इशारा किया, मैं खड़ा हो जा, जब मैं कह रहा हूं कि तू सबसे बड़ा सखी है तो खड़ा क्यों नहीं होता। वो हैरान परेशान, मैंने दिया कुछ नहीं, मेरे पास है कुछ नहीं, और हुजूर फरमाते हैं मैं सबसे बड़ा सखी हूं, सोना मेरी लाज रख, देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं। और आप मुझे फरमा रहे हैं बड़ा सखी। आपने फरमाया, जो रात तूने रब के साथ मिलकर सखावत की है ना, उसकी सर अर्श चर्चे हैं, धूम है। आपने फरमाया, तूने रात रब से यह नहीं कहा, या इलाहुल आलमीन, मैं देने, मेरे पास देने को तेरे हबीब के लिए कुछ नहीं है, मगर मालिक जिस जिसने मेरे साथ ज्यादती की है मैंने उस सब को माफ किया, और रब ने तुम्हें सबसे बड़ा सखी कह दिया। सबसे बड़े सखी बनना चाहते हैं, बोलिए ना, बनना चाहते हैं ना, तो आज दिल साफ कर लीजिए। आज दिल, शरीयत क्या है, दीन को पहुंचाने की, हर बंदे बल्ले वो अन्नी वलू आ जा। हुजूर फरमाते हैं मेरा जो भी गुलाम है उसके पास जो भी बात है उस पर जरूरी है कि वो पहुंचा दे, वो आगे, बोलो ना आगे, बता दे जो चीज जानता है बता दे। या रसूल अल्लाह, बता तो देता है, फायदा क्या होगा। हुजूर ने फरमाया, बताने वाला, क्या बताने वाला, नेकी की राह बताने वाला, बुराई से रोकने वाला, पता है क्या शान रखता है क़यामत के दिन। या रसूल अल्लाह फरमाइए, हुजूर फरमाते हैं नबी रश की निगाह से देखेगा, नबी रश की निगाह से देखेगा, फरिश्ते रश की निगाह से देखेंगे, अर्ज करेंगे मौला ये कौन है, नबी है, फरमाया नबी भी नहीं है, मालिक ये कौन है, शुहदा है, फरमाया शुहदा में से भी नहीं है। तो मालिक इसको इतना बुलंद मर्तबा, अल्लाह की नहीं फरमाएगा, ये वो बंदे हैं जो मेरे बंदों को, जो मेरे बंदों को नेकी की बात बताया करते थे, बुरी बात से रोका करते थे। मेरे बाबा जी सरकार ने हम पे कितना बड़ा एहसान किया, खुदा की कसम, हमें हशर में रुसवा होने से बचाया, और हमें हशर में इतना बड़ा मकाम दिलवाना चाहते हैं, क्या लेना चाहते हैं कि नहीं लेना चाहते हैं ना। चले एक और बात भी आपको हदीस पाक सुनाता चलूं। हुजूर का फरमान याद रखिएगा, बल्लेगु अन्नी वलहु आ जा, तेरे को ले एक गल भी है, हुजूर ने फरमाया मेरे आगे पहुंचा दे, दीन की तड़प रख, दीन की मोहब्बत रख, बता लोगों को, तेरे बताने की, तेरा बताना तेरा काम है, अगले का मुकद्दर चमकाना रब फरमाता है मेरा काम है। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, क्या तुम उन लोगों को जानते हो जो लोगों को अल्लाह का महबूब बनाते हैं, जो लोगों को अल्लाह का महबूब बनाते हैं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन ऐसे खुशबख्त लोग हैं जो लोगों को अल्लाह का महबूब बनाते हैं, तो उनकी अपनी शान कितनी होगी। या रसूल अल्लाह, वो कौन लोग हैं। आपने फरमाया, जो नेकी का हुक्म देता है, बुराई से रोकता है, जिसको रोका जा रहा है, जिसको नेकी की बात बताई जा रही है, अल्लाह उस आदमी को महबूब बना लेता है। सोचो, जिसको बताया गया वो तो अल्लाह का महबूब ठहरा, और जिसने बताया उसकी शान क्या होगी। मेरे बाबा जी सरकार हुजूर सैयदी व सनदी मिफ्ताह बाबे तरीकत, हुजूर बाबा जी सैयद मीर तैयब अली शाह साहब बुखारी दामत बरकातुम अल-कुदसिया, अल्लाह करीम आपको उम्र खिज्र अता फरमाए, आपको सेहत कामला आजला अता फरमाए, और हजरत आसाना अली अजकर्मा वाला शरीफ के जर्रे जर्रे को रश के महताब बनाए। आपने हमें यह मकाम दिलवाया, हमें यह मकाम दिलवाया कि तुम नेकी की बात बताओ और बुराई से, कितना शौक हुआ करता था। और फिर एक मैं आपको खूबसूरत एक और बात बताता चलूं, हमारे जो
हुजूर गंजे करम के दरे आलिया से जो तबलीग का सिस्टम है वो सूफियाना है। कौन सा? अंबिया का तरीका, यानी मोहब्बत और इखलास से, लड़ाई झगड़े वाला नहीं है, इंतशार वाला नहीं है, बल्कि मोहब्बतों वाला है। किस अंदाज से फकीर, किस अंदाज से तबलीग करता है? हुजूर गंजे करम आला हजरत आप तो शरीफ फरमा थे, मिर्जई आए। क्या आए? मिर्जई आए, सामने बैठ गए। आला सरकार पूछन लगे, बेलियो दसो खां सच्चे नबी की निशानी की है। कौन पूछ रहे हैं? आला हजरत। किन से पूछ रहे हैं? मिर्जईयों से। बेलियो दसो खां सच्चे नबी की निशानी की है। वो चुप, तो उन्होंने एक बोलिया, हजूर तुसी आपे फरमाओ, तुसी आपे फरमाओ। आपने फरमाया, बेलियो सच्चा नबी वो होंदा है जेड़ा दुनिया दे विच सवाए खुदा तो किसी होर दा शगिर्द नहीं होंदा। तवज्जो है जनाब दी, सवाए खुदा तो किसी होर दा शगिर्द नहीं होंदा। थोड़ी देर आप तवक्कुफ फरमाया, फिर आपने फरमाया, बेलियो दसो खां सच्चे नबी दी निशानी की है। उन्हां चो फिर बेली बोलिया, हजूर तुसी आपे ही फरमाओ। आपने फरमाया, सच्चा नबी वह होंदा है जिथे वफात होवे उन्हूं उत्थे ही दफनाया जाता है। किन्नियां सादा गल्लां, जिथे वफात शरीफ होवे उत्थे ही दफनाया जाता है। फिर आपने तवक्कुफ फरमाया, फिर फरमाने के बेली दसो का सच्चे नबी की निशानी की है। वही बेली बोलिया, उसने कहा, हजूर तुसी आपे ही फरमाओ। आपने फरमाया, बेलियो सच्चा नबी वह होंदा है जिहड़ा ताकत दियां गोलियां नहीं खांदा। हुण ये तिन्ने गल्लां ही मिर्जे विच नहीं, वह दुनिया का पढ़िया मुंशी फाजल ये वो किता आया, वह मरिया किथे बोलो ना, लैटरीन च। ते वह आपके जिस्म की ताकत बहाल रखने वास्ते दवाइया भी खांदा सी, समझो ना जी। उन्हां विचों चार बंदे मिर्जाई उठे ते हजूर दे कदमां नूं पड़ के कहन लगे, हजूर सानू अज तक किसी ने एवें समझाया ही नहीं, ते मेहरबानी फरमाओ कलमा पढ़ा के मुसलमान कर दे। अल्लाह आपने कलमा पढ़ाया मुसलमान कर दिता। अच्छा, बंदे भी कई भाई ऐजे भी होंगे ने जेड़े ना अंदरों टिड्डो कोड़े होंगे ने। वो एक बेली को ऐसी दूसरे मसलक का मौलवी वो कोले बैठा, तो बाबा जी सरकार नू अर्ज कर गया, हजूर तुसी को दीन इस्लाम की गल करनी सी। अस्तगफिरुल्लाह, की कहन लग गया, तुसी कोई दीन इस्लाम की गल करनी सी। आप नू मैं भलिया, मैं दीन तो हट के गल केड़ी कीती, मैं दीन तो हट के गल, मैंने दस का कुरान नहीं कहने, रहमान अल्लाम अल कुरान, रहमान वो है जिसने अपने हबीब को कुरान सिखाया। दस का को मेरे नबी का कोई होर उस्ताद है? नहीं, मेरा नबी किसी होर का शागिर्द, सारी कायनात ते मेरे नबी के जोड़े का सदका हजूर की शागिर्द, लेकिन मेरे आका किसी के शागिर्द। मैं मौलवी जी तुसी भी कोई मुसलमान किते जे, मैनू जो आखते जे मौलवी जी तुसी भी कोई मुसलमान किते जे। और मैं कमलिया गल सुन, आ चार मुसलमान हो गए तेरे सामने, ते तीन हिले हुए ने, हो भी जाएंगे इंशाला, ते बाकाया तीन जे नाम ही होंगे तो चलो कसरत लै ली, थोड़ा रह भी गया तो खैर है। असी उस तबलीग दे दाई हाँ, कि तबलीग दे दाई हाँ, ऐसी तबलीग दे। हजूर कोई भी बंदा आता, एक बंदा आया, हजूर मेरी मझ नहीं मिलती, मेरी मझ नहीं मिलती। आपने प्यार नाल उन्हें पकड़िया, तेला बेलिया तू नमाज पढ़ा कर, तेरी मझ मिलती रहेगी। आला हजरत हजूर गंजे करम आपका आस्थाना, वो प्यारा आस्थाना है जिथे दीन भी वाफर लभदा है ते दुनिया भी वाफर लभदी है। मिंबरे रसूल ते खड़ा दावे नाल कहना, मेरे बाबा जी सरकार का खादिम तुसी घट ही गरीब वेखोगे। हाँ, आपदे वो ना अल्लाह अल्लाह करे, आपदे सबाक नू ना पढ़े तो कमजोर रह जाए तो बखरी गल है, मगर खुदा की कसम मैं बिल्कुल निहाल, बिल्कुल परेशान बंदा अज तिकर वेख्या
अल्हम्दुलिल्लाह, और ना होएगा, ना ही होएगा। बाबा जी सरकार को ले आपनू दीन दी तालीम अगे फैलाण दा किन्ना शौक सी। मेरे दादा जी हाफिज़ रहमतुल्लाह रहमतुल्लाह ताला ले जवान आली च उन्हां दा मज़ार पा के जिला भावन नगर दे विच मेरे दादा जी हाजिर होए ते अर्ज की हजूर मेरा दिल करता है मैं हज करिया वा, मेरा दिल करता है मैं हज करिया वा। ते आपने फरमाया हफजी की कर दे जे हजूर मैं ना कुरान पाक हिफ्ज कराना। हफजी तुसी कुरान पढ़ाओ एक बच्चे का सबक सुनोगे अल्लाह करीम तुनु एक हज का सवाब अता फरमा देगा। मेरे दादा जी चुप हो गए। थोड़ी देर बाद दिल च ख्याल आया भी खाने काबे का तवाफ भी तो होता ही है ना। आपने फौरन फरमाया हफ जी मस्जिद इस दरवाजे च वड़िया जे तो उस दरवाजे च निकल जाए जे। अजवर वाली दे बेली बैठे ने आला हजरत सरकार सारी जिंदगी जवर वाली नहीं गए। साड़ी पूरी बस्ती अलहमदुल्ला आसाना आलिया दिखा दे में सारी जिंदगी नहीं गए मगर वली के सामने कुछ चीज पुछीदा। अब जी इस दरवाजे च वड़िया जे तो उस दरवाजे च निकल आ जी अल्लाह करीम तुहानू तवाफ का भी सवाब अता फरमा देगा। अच्छा मेरे दादा जी वापस चले गए। साल बाद फिर अज का मौका आया फिर दिल तड़प आई भी अगे तो अज की गल सी तो हूँ मदीने शरीफ का भी दिल करता है तो यह भी दिल करता है कि हजूर मेहरबानी फरमान तो ज्यारत तो भी माला माल कर दे। मेरे दादा जी फिर आ गए कोठी शरीफ के बेच आला सरकार मशरक़ व मगरब आप चहलकदमी फरमा रहे थे तो मेरे दादा जी ने फरमान लगे आप जी आ दवाई कुटो तो जेब चाकू कढ़िया तो देता भी जम जाए तो पट भी लिया जाए। तो थोड़ी देर बाद तशरीफ लिया आला हजरत सरकार मेरे दादा जी के इतने हाथ रख के फरमान आप जी वेख्या जे मेरा चाकू तोड़ ना दिया जाए, मेरा चाकू तोड़ ना दिया जाए। मेरे दादा जी ने मौका गरीब जाना कि हुण हजूर खुश ने तो चलो मदीने शरीफ की भी गल करते हैं। अर्ज की हजूर मेरा इवें दिल करता बंदा मदीने भी जाए, बंदा मदीने भी जाए तो विचों दिल च भी रखा भी मदीने वाले सरकार मेहरबानी फरमा के जियारत भी करा दिल च भी ख्याल होवे। ते आला सरकार फरमान लगे आप जी अल्लाह इतनी सारिया खैर कर देगा तुहानू जियारत भी हो जाएगी, तुहानू जियारत भी हो जाएगी। तो रब की इज्जत की कसम मेरे बाबा जी सरकार के जोड़िया का सदका मेरे दादा जी जिथे बैठते थे उत्थे हजूर की बड़ी कचहरी की जियारत हो जाती सी। यार ये तो खादम ने और तुसी भी जानते ही हो आला सरकार फरमाया करदे सन किसी नूं जिंदगी च एक बारी किसी नूं दो बारी किसी नूं महीने च एक बारी। तो अल्लाह की रहमत है तो मियाँ साहब सरकार का सदका है मेरा एक हाथ हमेशा रहिंदा ही हजूर की बारगाह दे विच। सुभान ते आपने साडे जिम्मे छोटा जिहा काम लाया लै बेलियो नेकी की गल दसी रखो तो बेलिया नूं बुराई तो रोकी जाओ दोनों जहान सवर जाणगे दोनों जहान। साडा तरीका केड़ा तबलीग दा सूफियाना केड़ा दरवेशाना औलिया दा जिहड़ा तरीका है मुहब्बत भरे अंदाज करीब करके उन्हूं अल्लाह दा वली बना देना। हजूर हजरत इमाम शिबली अलैहि रहमा आप बीमार हो गए तो खलीफा मामून उर रशीद इंदा जमाना सी ते आप दा एक मुरीद खलीफा मामून उर रशीद दा वजीर सी अमीर कबीर सिंह मुहब्बत नाल आपदे पीर दा बड़ा इलाज कराया ठीक ना होए तो उन्हें एक दिन मामून उर रशीद नूं क्या हजूर जिहड़ा रईस उल उतिबा है जिहड़ा सब तो वड्डा तुहाडा हकीम है तो अगर शफकत फरमाओ तो मेरे पीर दा इलाज ही कर देवे मेरे मुर्शद दा इलाज कर देवे बीमार ने। उन्हें कोई ऐसी गल नहीं ठीक है ले आ आप नूं चेक करवाया तो बादशाह ने आप के हस्पताल आप नूं एडमिट करा दिता इमाम शिबली नूं। एक महीना उस प्रोफेसर ने उस डॉक्टर ने आप की खिदमत की लेकिन इमाम शिबली ठीक ना होए। एक दिन वो डॉक्टर वो सब तो वड्डा हकीम मजहबन वो ईसाई सी की सी ईसाई सी क्रिश्चन सी। एक दिन वो कहन लग्या शिबली आपने मैं हाँ जी अगर मैनू पता चल जाए कि मेरे जिस्म का टुकड़ा कोई उतारूं और तेरे जिस्म से लगा दूं तो तू ठीक हो जाएगा
तो रब की इज्जत की कसम मैं अपने जिस्म का टुकड़ा काट के तेरे जिस्म को लगा दूं। आपने फरमाया फिर से बात को दोहराओ। कहने का हुजूर आपका हुस्नी अखलाक देखकर आपका प्यार देखकर मेरा दिल ये चाहता है अगर मुझे यकीन हो कि मेरे जिस्म का टुकड़ा काट कर आपके जिस्म से लगाया जाए और आप ठीक हो जाएं तो मैं अपने जिस्म का टुकड़ा काटने को तैयार हूं। आपने फरमाया क्या फरमाया एक बार और कहो। फिर उसने ये बात दोहराई, आपने फरमाया अपना जिस्म काट के मेरे जिस्म ना लान की जरूरत नहीं, दो काम तू कर ले मैं खुशी ना ठीक हो जावांगा। दो काम तू कर ले मैं खुशी नाल ठीक हो जावांगा। सुने कहा हुजूर काम हुक्म करो। आपने फरमाया आज जिहड़े तेरे गल च पाई है ना सलीब जुन्नार इनू कट के सुट दे। उन्हें कट्टी तो सुट दी। उन्हें कहा हुजूर दूसरी गल आपने वेखो दरवेश नू किन्नी भुख है कि हर बंदा हजूर का गुलाम हो जाए। आ खुदा की कसम साढ़े सिर आल हजरत का एहसान है कि सानू जहनम चो कढ़ करके जन्नत का मालिक पे बना देने खुदा की कसम। और इन्हों का भुख है असी कोई नजराने दे जाने या कुछ चीजा दे जाने तो की ख्याल है असी कोई पाटा लेने कुछ भी नहीं। खुदा की कसम ये इन्हों की मेहरबानी जिहड़े साढ़े को कबूल फरमा लेंगे ने साडा नापाक रिजक साडा नापाक जिसम साडे नापाक अखा साडे नापाक ख्यालात ये सानू फिर भी माफ फरमा देंगे। दरवेश जी तरीका वेखो तबलीग का। फरमाया जुन्नार कट दी सुट दी हजूर सुट दी। आपने फरमाया एक काम रह गया। उन्हें कहा हजूर दसो वह भी करांगा। आपने फरमाया मेरे नबी का कलमा पढ़ ले मैं ठीक हो जाना। मेरे नबी का कलमा पढ़ लिया तो मैं ठीक हो जाना। उन्हें आख्या जी पढ़ाओ। फिर इमाम शिबली अल रहमान ने कलमा पढ़ाया। कलमा पढ़ाने तो बाद आप उठ के बह गए। आपने फरमाया हकीम साहब चेक करो मैं बीमार हाँ कि तंदुरुस्त हाँ। मैं बीमार हाँ कि तंदुरुस्त हाँ। उन्हें चेक किया। उन्हें कहा खुदा की इज्जत की कसम तुम ठीक जे बीमार है ही नहीं जे। फकीर नू किन्नी फिक्र है कि मेरा नबी कल क्यामत का दिन खुश होवे कि इन्हें इन्ने बंद मुसलमान किया है सुभान अल्लाह। मेरे इन्ने गुलामों नू जहन्नम विच जान तो बचा लिया। हुजूर फरमाते ना मैं तुसी जहन्नम छुड़ते डिगदे पै जे तो मैं तुहानू पिछों जफा मारदा पिया। दरवेश भी यही करता जहन्नम जान तो महफूज रखता जहन्नम तो डिगन तो महफूज रखता है जहन्नमी कम्मा तो महफूज रखता है। और आस्ताना आलिया अजकर्मा वाला शरीफ दा तोड़े ते मेरे तोड़े ते मेरिया नसलों ते खुदा की कसम एहसान है सानू बुरे कम्मा तो बचा लिया। इवें है कि नहीं। और मेरे तो पहले अपने किबला पीर साहब बड़ी खूबसूरत गल कर रहे थे कि दिल च ख्याल रखो कि मेरा पीर वेखदा है मेरा पीर वेखदा है। और तुम याद होगा उस वक्त हुजूर बाबा जी सय्यद मीर तो जी वाली शाह साहब बुखारी दामत बरकातुल मुल्कुसी आपने फरमाया था ना अल्लाह 24 घंटे में निगाहे रबूबियत से 360 मरतबा अपने बंदे को देखता है और नबी निगाहे नबूवत से अपने हर उम्मती को 24 घंटों में 360 मरतबा देखते हैं और पीर निगाहे वलायत से अपने मरीज को 24 घंटों में 360 मरतबा देखते हैं। अब आप अंदाजा करें 360 मरतबा देखें कोई लम्हा बचता है। बोलिए ना कोई लम्हा बचता है हमारा। कोई लम्हा नहीं बचता। वो आला सरकार के पास एक मौलवी साहब आया आपको मिलने के लिए। आपने फरमाया मौलवी जी तुसी ते सानू सरकार दी बारगाह च शर्मिंदा ही कर देता। अतबान कर्ज की थी सोनिया की होया है। आपने फरमाया परसों फलाने शाम नू तू खाने काबे नू मुंह करके पेशाब करन लग्या से ते मैनू हुजूर ने फरमाया वेखो तोड़ा बेली की पे करदा है। अल्लाह अकबर। जो पीर अपने मुरीद की इस हद तक हिफाजत करे और जहां वो दोस्त मौजूद नहीं मदीने शरीफ में इतकाफ में है मैं नाम लेना भी कोई ये ना समझे कि शायद उसकी तारीफ कर रहे हैं। वो फरमाते हैं कि मैं मिसवाक रोजाना धो के कराची के रोजाना धो के करता हूं और सुन्नत भी है। एक दिन मैंने मिसवाक धोने के बगैर की तो हुजूर बाबा जी मीर तय्यब पाक सरकार का मुझे इतला आ गई। फरमाया बेलिया मसवाक धो के कीता कर। मसवाक यार जो मुर्शद जो पीरे कामिल इस हद तक ध्यान रखे कि मेरे मुरीद ने मिसवाक धोई नहीं धोए के बगैर कर रहा है कोई और अमल छुप गया भला।
आप जब निकला करो ना तबलीग के लिए, फिर से मैं आप, मेरा टाइम भी मुकम्मल हो गया, 40 मिनट टाइम है, मैं आपसे गुजारिश करूं, एक दिन आपने मांगा है ना, कितना मांगा है, एक दिन आप दिल में ख्याल करें, सारी जिंदगी वक्फ करते हैं। मैं आपको तरीका बताता हूं, आज दिल में ख्याल करें, एक दिन नहीं, हम अपने मुर्शिद करीम के फरमान पर सारी जिंदगी वक्फ करते हैं, करते हैं कि नहीं करते हैं ना। तरीका क्या है, सुबह जब आप उठें तो दिल में ख्याल करें कि या अल्लाह करीम, मैं आज सारा दिन अपने पीर दे कहन दे मुताबिक गुजारना है, जदों जड़ा बेली मिले उन्हें हजूर की गल सुना दो, उन्हें हजूर की गल सुना दो, तबलीग है खुदा की कसम, एक दिन ना कि आप सारी जिंदगी वक्फ करने, और दुआ करांगे अल्लाह करीम तोड़ी ते मेरी हाजरी कबूलो मंजूर फरमाए, और हजूर ने जरा मिशन सानू सौंपया है सानू इनू निभाने की तौफीक अता फरमाए, साढ़े जिहड़ी कमियां ने कुताइयां ने अल्लाह इस दर्द का सदका दूर फरमा देवे, साढ़े जिहड़े आपस दे चपकलाशां ने जिहड़े असीं कंडों पिछे तुसीं तवा लाने हैं सानू अल्लाह उंदी भी हिदायत फरमाए। आ बेलियां च कमियां कुताइयां होंदियां ने, बाबा जी सरकार ने उस दिन फरमाया, आप फरमाया अगर बेली च एक भी चंगा काम है ना, एक भी अच्छाई पाई जाती है, मैं उस एक ते लैके टुर पावगा उन्हूं और उन्हें फिर सारा चंगा बना लवागा। असी क्यों नहीं एवें करते, चलो कोई बेली जरा ढिला है थोड़ा घाटे को नहीं, उस अंदाज ने लैके टुर पाओ। अल्लाह करीम सदका बाबा जी सरकार का तोड़ी तो मेरी हाजिरी कबूल मुर्दू फरमाए, को मेरे बोलने च कमी कताई हो गई हो, अल्लाह करीम मैनू माफ फरमाए। वाखरु दावाना अन अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कर करम है करमा वाले तू खुदा के वास्ते, या इलाही सब उठा ले दर्दन दोह के बोझ, हजरत करमा वाले पीर मुर्शिद रहनुमा के वास्ते, वस्सलाम इला यौमिल क़ियामा।